हेलो फ्रेंड्स, वेलकम टू एचपी ऑटो इलेक्ट्रिक। फ्रेंड आज हम जानेंगे BS4 गाड़ी के सिग्नल के बारे में। टाटा BS4 जो होता है सिग्नल गाड़ी, उसका टर्न सिग्नल के प्रैक्टिकल हम जानेंगे आज, वायरिंग के बारे में, और जलाकर भी दिखाऊंगा। तो देखिए, उसके लिए हमें चाहिए सामान मैं इकट्ठा करके रखा हूँ गाड़ी में। ये 2 रिले है, ये रिले सॉकेट के साथ में जो है, एक यहाँ पर है, और फ्यूज़ जो है एक मेन के लिए और 2 फ्यूज़ जो है साइड लाइट के लिए। 3 फ्यूज़ टोटल फ्यूज़ लगा हुआ है। पहले के गाड़ी जो था उसमें लगता था एक ही फ्यूज़ से काम चलता था, और एक डीपर स्विच है जो कम्बिनेशन स्विच हम लोग बोलते हैं। तो चलिए फ्रेंड, वीडियो को शुरू करते हैं। तो फ्रेंड, ये है फ्लाशर, उसमें 3 तार है, एक वायर जो मेन है, और बीच वाला जो है लाइट का, और साइड वाला जो है ग्राउंड का है, LE का। और पहले हम B वाला में जो चाबी से जो लाइन आता है फ्यूज़ से हो करके, उसको हम अटैच कर लेते हैं, जोड़ लेते हैं, और उसके बाद में फ्लाशर में जोड़ते हैं। वीडियो को पूरा देखिए फ्रेंड्स, एकदम अच्छा ही जानकारी होने वाला है। और ये जो सीनियर मिस्त्री हैं उनके लिए वीडियो नहीं है, जो नए काम जिनके बाद मालूम नहीं है जो मिस्त्री को, उसके लिए वीडियो है। जो सीनियर मिस्त्री है उनके लिए नहीं है, उनको सब पता होता है। जो नए काम सीख रहे हैं, जिन्हें मालूम नहीं है, उसके लिए वीडियो। तो ये मेन वाला लाइन में हम लोग जोड़ेंगे, जिसमें B लिखा होता है, जो ब्लैक पे रेड धारी होता है पट्टी। टाटा गाड़ी की मैं बात कर रहा हूँ, दूसरी गाड़ी की नहीं। वो उस वाला में फ्यूज को जोड़ लेंगे, और उसके बाद में दूसरा वाला तार को जो है हम लोग जोड़ेंगे ग्राउंड से। पहले अच्छी तरह से इसको टेप लगा लेता हूँ। टेप लगा लिया, और ये वाला जो है ग्रीन पे येलो पट्टी, ये जाएगा लाइट में फ्यूज से हो करके। ये जो ग्राउंड है, ग्राउंड में हम जोड़ लेते हैं इसको। इसमें लाइन हमारा ओके हो गया। लाइन बैटरी से मैं जोड़ के रखा हूँ, इसमें भी टेप लगा लेते हैं ताकि शॉर्ट सर्किट नहीं हो। तो देखिए, वीडियो थोड़ा लंबा होगा लेकिन पूरी जानकारी मिलेगी आपको। इसमें 4 तार निकलता है। एक तार जाएगा आपको हजार्ड लाइट में, और 2 फ्यूज में जाएगा रिले शो के लाइट में, और एक जाएगा कॉम्बिनेशन स्विच में। तो फ्यूज जो है 2 फ्यूज लिया हूँ, जो कि यहाँ से ही जाएगा रिले में, और रिले से होकर के लाइट में जो ब्लिंकर लिखा होता है लेफ़्ट राइट 10 एम्पीयर का फ्यूज होता है। फ्रेंड्स, डिस्प्ले पे भी शो हो गया, आप लोगों ने देख लिया उसको। फ्रेंड, हम चाहें तो प्लस लेकर भी रिले के द्वारा हम लोग साइड लाइट जला सकते हैं, लेकिन उसमें क्या है कि अगर कहीं शॉर्ट सर्किट हो जाए साइड लाइट, ये 2 तार जो है, एक जाएगा कम्बिनेशन स्विच में और एक जाएगा हजार्ड लाइट में, मैं आपको दिखाता हूँ। तो शॉर्ट सर्किट हो जाने पर क्या हो जाता है कि लाइन कटेगी नहीं और वायरिंग जल जाएगा। इसीलिए ओरिजिनल फ्लाशर में ऐसा नहीं होता। ओरिजिनल फ्लाशर में क्या हो जाता है कि जैसे हम लोग, ये हमारा सिग्नल लाइट शॉर्ट होता है, उसी समय से ऑटोमेटिक लाइन इसका फ्लाशर से कट हो जाता है, और साइड लाइट हमारा बंद हो जाता है, कोई भारी नुकसान नहीं होता। तो एक फ्यूज़ लेफ़्ट का है, एक फ्यूज़ राइट का है हमारा। तो अब रिले में लगाएंगे। रिले के जो 30 नंबर जो पॉइंट होता है, 30 नंबर, उस पर हम लोग अटैच करेंगे, और दूसरा 87 नंबर जो है 87 नंबर, वो आउटपुट के लिए होता है, तो वो जाएगा सीधा बल्ब में। फ्रेंड्स, अगर साइड लाइट एक साइड के नहीं बोले जले, तो ये फ्यूज़ का भी कारण हो सकता है, या रिले का कारण हो सकता है। फिर भी रिले से तो देखिए, इसमें रिले के लोकेशन यहाँ पे दिखाया गया है। इसको भी हम जोड़ लेते हैं 30 नंबर पिन पे, 2 रिले वाला को। ये लेफ़्ट ये राइट का हो गया, और टेप लगा लेता हूँ ताकि सभी तारों में ही टेप लगा लेंगे अच्छी तरह से। तार एक ही साथ में सब रखा हुआ है, अब जगह थोड़ा कम है, उसकी वजह से। नहीं तो शॉर्ट टच होने के बाद में ऑटोमेटिक शॉर्ट हो जाएगा, फिर जल जाएगी वायरिंग। देखिए 87 नंबर जो है अब बल्ब में जाएगा। लेफ्ट में एक दूसरा बैक लाइट का होल्डर लेके रखा हूँ,
जो लेफ़्ट होता साइड का लाइट जो होता है वो ब्लू होता है, और राइट साइड को जो होता है वो ग्रीन वायर होता है। उसमें एमीटर से ब्लू वायर में पहले जोड़ लेते हैं, और दूसरा वाला 87 जो है हम जोड़ लेंगे ग्रीन में, जो कि राइट साइड का है। कलर कोड के हिसाब से मैंने तार रखा है उसमें, ताकि जो सीखने वाले मिस्त्री जो हैं काम सीख रहे हैं उनके लिए भी थोड़ा और आसान हो जाए। मैं आशा करता हूँ ये वीडियो देखने के बाद में भी आप लोग के 70% जितना काम तो आसान हो ही जाएगा। फिर भी देखने से सिर्फ नहीं होता है, और कुछ अपने से प्रैक्टिकल भी करना पड़ता है। तो देखिए इसको मैं ग्राउंड अटैच कर लूँगा, ग्राउंड में जोड़ लूँगा, ताकि रिले ऑन ऑफ होने के लिए ग्राउंड चाहिए एक। तो दोनों रिले को तार को, सफ़ेद वाला वायर को मैं ग्राउंड पे जोड़ लेता हूँ, और 2 तार जो है वो जाएगा कॉम्बिनेशन स्विच में, जो कि वहाँ से सिग्नल आएगा और रिले ऑन ऑफ होगा। उस हिसाब से हमारा लाइट जो है जलेगा। तो एक फ्लाशर के मेन लाइन से पहले वाली गाड़ियों में एक ही तार जाता था, 2 तार से हो जाता था, लेकिन अभी 4 तार निकालना पड़ता है। 2 रिले में जाएगा और 2 जाएगा, देखिए 1000 उसमें एक फ्यूज़ जो मेन है, और 2 फ्यूज़ 2 रिले के लिए है। देख लीजिए, एक फ्यूज़ मेन है जो कि फ्लाशर ऑन करता है, और 2 फ्यूज़ जो मैंने लगाया है वो रिले के लिए। फ्रेंड, इसमें मैं 3 तार को पहले से ही निकाल कर रखा हूँ, ताकि आपको फिर वहाँ सब तार के साथ में जोड़ूंगा दिखाई नहीं देगा। तो एक वाला वायर जो है ग्रीन पे येलो पट्टी जो है उसमें जोड़ाएगा, जो बीच वाला सबसे सेंटर में होता है, और ब्लू वाला लेफ़्ट के लिए और ग्रीन वाला राइट के लिए मैं जोड़ देता हूँ। ये वाला जो कम में उसमें जाएगा 1000 स्विच में, इसका वीडियो हम बाद में बना देंगे। मैं 1000 स्विच आपको दिखाता हूँ। ये वाला स्विच में जाएगा 1000 स्विच में, इसका वीडियो हम दूसरा वाला अगले वीडियो में बनाएंगे इसके बारे में भी, और भी पूरा थोड़ा जगह भी बड़ा जगह पे बनाएंगे। इस दुकान में थोड़ा जगह कम था, इसीलिए टेबल पे ही बना रहा हूँ। उसके बाद में एक प्लाई बोर्ड ले आकर बनाना पड़ेगा उसको। तो ये लेफ़्ट का हो गया, और ये हो गया आपका राइट का। एक बात और है फ्रेंड्स, अगर तार उल्टा पलटी हो जाए तो इसी तार को हम लोग चेंज कर देंगे तो लेफ़्ट साइड हो जाएगा। देख लीजिए, अभी उल्टा जल रहा है, मैं इसको फिर तार को चेंज कर लेता हूँ। इसको उधर कर लूँगा, इसको इधर, तो उल्टा पलटी एकदम सीधा हो जाएगा। देखिए, पहले उल्टा जलता था, अभी राइट का राइट हो गया और लेफ़्ट का लेफ़्ट हो गया। तो फ्रेंड्स, आशा करता हूँ कि आप लोगों को समझ में आ गया होगा, और आगे मैं फिर दिखा रहा हूँ कि फ्यूज़ निकालने से कौन सा लाइट बंद होता है, कौन सा फ्यूज़ निकालने से क्या हो जाएगा और क्या नहीं होगा, उसके बारे में भी आपको दिखा रहा हूँ। पहले लाइट को दिखाता हूँ। एक फ्यूज़ देखिए, एक रिले का है, और दूसरा वाला फ्यूज़ है दूसरा वाला रिले का, और एक मेन है जो कि फ्लैशर ऑन करता है। वो मेन जलने के बाद में आपका कोई भी सिग्नल नहीं जलेगा, और एक फ्यूज़ उड़ जाएगा ये रिले वाला का। मैं फ्यूज़ भी निकाल कर दिखा देता हूँ आपको। देखिए, एक फ्यूज़ निकाल रहा हूँ, साइड लाइट बंद हो गया, और फ्लैशर जो है अपना टिक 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 करते रहेगा, आवाज़ जो करता है वो करेगा। और फ्यूज़ दूसरा वाला फ्यूज़ निकालेंगे तो दो साइड का भी दूसरा वाला फ्लैशर आवाज़ करेगा, लेकिन लाइट नहीं जलेगी, क्योंकि रिले तो ऑन होता है, ऑन अप होते रहता है, इसीलिए फ्लैशर को सिग्नल मिलता है और टिक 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 करते रहता है। और ये मेन फ्यूज़ निकालने के बाद में कोई साइड लाइट आपका जलने वाला नहीं है। देखिए, दायां बायां कोई भी जिधर भी कीजिए कोई साइड लाइट नहीं जलेगा, और फ्यूज़ डालते हैं फिर अपना काम जो है ओके हो जाएगा। तो फ्रेंड्स, यही था वीडियो आज के लिए जो कि मैं बताना चाह रहा था आप लोगों को। देखिए,